بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام نماز تراویح کے بعد ہم اور آپ روزانہ توحید اور شرک سے متعلق مختلف مسائل جزئیات باریکیاں بلکہ یوں سمجھیے کہ عقیدے کی وہ بنیادی باتیں سنتے آ رہے ہیں جن میں ہمارے اور آپ کے سماج میں خلل پایا جاتا ہے، لوگوں کے اندر غلطیاں پائی جاتی ہیں۔ ہماری گفتگو شرک کی مختلف شکلوں سے متعلق چل رہی ہے جو لوگوں کے اندر پائی جاتی ہیں، کون کون سی شکل میں شرک لوگوں کی زندگی میں پایا جاتا ہے، یہ ہم اور آپ مسلسل سنتے آ رہے ہیں۔ آج اسی سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہیں۔ کل میں نے آپ کے سامنے، بلکہ کل اور پرسوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جانے والی بعض صفات، جیسے مختار کل کہنا کہ اللہ کے نبی ہر چیز کا اختیار رکھتے ہیں، یا یہ کہنا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام عالم الغیب ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کی تمام باتوں کا علم ہے، یہ صفت دینا، اللہ کی یہ صفت ہے یا اللہ کے نبی کو دینا، یہ شرک ہے۔ یہ بات ہم نے سنی۔ آج آپ کے سامنے میں بطور مثال کچھ اور اللہ کے نام اور کچھ صفات اور ان کے علاوہ ہمارے سماج میں عام کچھ ایسے الفاظ یعنی القاب، لقب ذکر کرنا چاہتا ہوں، جن کے معنی پہ اگر آپ غور کریں پتا چلے گا کہ قرآن و سنت میں یہ معنی، یہ صفت تو اللہ کا حق ہے۔ قرآن اور سنت میں یہ صفات اللہ کی بتائی گئی ہیں، لیکن لوگ یہ صفات اور یہ معنی غیر اللہ کے اندر مانتے ہیں، اولیاء کے بارے میں ایسا عقیدہ رکھتے ہیں کہ ان اولیاء کے اندر یہ صفت پائی جاتی ہے۔ بعض اوقات بعض لوگ بعض صحابہ کے بارے میں ایسا عقیدہ رکھتے ہیں، جیسے میں آگے آپ کے سامنے ذکر کروں گا۔ بطور نمونہ صرف چند میں ذکر کر رہا ہوں، یہ مطلب نہیں کہ یہی الفاظ ہیں، یہ نمونہ ہیں، یہ مثال ہیں کہ آپ ان مثالوں کو اگر آپ سمجھ لیں تو اسی نہج پر، اسی طریقے پر آپ یہ دیکھیں، جب کبھی کسی کے اندر کوئی صفت بتائی جاتی ہے، کسی نبی کی، کسی ولی کی، کسی بزرگ کی، کسی وفات شدہ شخصیت کی، کسی زندہ شخصیت کی، کوئی صفت جب بیان کی جاتی ہے، اس کے معنی کو سمجھیں اور پھر آپ اسے دیکھیں کہ یہ معنی اللہ کا خاص حق ہے یا غیر اللہ کا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر وہ اللہ کا خاص حق ہے تو پھر وہ معنی غیر اللہ کو دینا یہ شرک قرار پائے گا۔ کیا نام ہیں، کیا الفاظ ہیں، القاب ہیں، کیا صفات ہیں؟ ان میں سب سے پہلا اللہ کا ایک نام ہے جس کا ذکر اس سے پہلے آیا ہمارے درس میں، ایک ہے السمیع، اللہ تبارک و تعالی سننے والا۔ اللہ تعالی کا سننا ہم اور آپ جانتے ہیں کسی قسم کی قید حد کا پابند نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سنتا ہے، کیسے سنتا ہے؟ سب کچھ سنتا ہے، جو دور سے بولے اس کو بھی سنتا ہے، جو آہستہ سے بولے اس کی بھی سنتا ہے، جو آدمی سرگوشی کرے اس کی بھی اللہ تعالیٰ سنتا ہے، تنہائی میں بیٹھ کر آپ اپنے ساتھی کے کان میں جو بولتے ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ سنتا ہے۔ اور اس کے ساتھ یہ بھی کہ ایک ساتھ اگر آپ مجھے دو لوگ بولنے شروع کر دیں، اللہ نے کان دو دیے لیکن ہم ایک ہی آدمی کی بات سن سمجھ سکتے ہیں، بیک وقت دو کی سنتے ہیں تو کچھ اس کی، کچھ اس کی، کچھ اس کی، کچھ اس کی سن سکتے ہیں۔ دونوں کی بیک وقت مکمل سننا یہ انسان کی استطاعت کے باہر ہے۔ وہیں اگر مانیے سینکڑوں لوگ پکار رہے ہیں، سینکڑوں لوگ اپنے مسائل رکھ رہے ہیں، اللہ سب کی سنتا ہے۔ مان لیجیے ابھی نماز تراویح، کتنے لوگ نماز میں پڑھ رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، ساری دنیا سے کتنے مسلمان اللہ کو پکار رہے ہیں، اللہ سب کی سن رہا ہے۔ اتنے سارے لوگوں کے پکارنے کی وجہ سے اللہ کے سننے میں کوئی مشقت تکلیف نہیں، سب اللہ تعالیٰ سنتا ہے۔ اب یہ سننا اللہ تعالیٰ کا سننا ہے۔ اگر کوئی انسان یہ مانے کہ کوئی پیر، کوئی بابا، کوئی فقیر، کوئی بزرگ، کوئی شخصیت رہتے بغداد میں ہیں یا رہتے کسی دور دراز کے علاقے میں ہیں لیکن اپنے مرید کی پکار کو سن لیتے ہیں، ایک عام انسان کے سننے کی جو لمٹ ہے اس سے باہر کی بات ہے نا، تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ یہ انسان اپنے پیر اور اپنے مرید کے اندر
ऐसी कोई सिफत मान रहा है जैसी सिफत अल्लाह ताला की है। ये अल्लाह ताला की सिफत है कि मसाफतों के बगैर सुन लेना। हाँ, नए जमाने में मोबाइल का जमाना, लोग मिसाल देते हैं, कहते हैं क्यों मोबाइल के जरिए सुन नहीं सकते क्या? जी मोबाइल के जरिए बिल्कुल सुन सकते हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि मोबाइल के जरिए सुनना या टेक्नोलॉजी के जरिए इंसान का इंसान को सुनना है, लेकिन बगैर किसी वास्ते वसीले की दूर की पुकार सुन लेना, यह सिर्फ अल्लाह की सिफत है। दूर की पुकार, दूर की आवाज को सुन लेना, यह अल्लाह की सिफत है। और आप अगर किसी वली, किसी बुजुर्ग में यह बात मानते हैं, तो आप कहीं ना कहीं अल्लाह ताला की वो सिफत गैरुल्लाह को दे रहे हैं। ऐसे ही अल्लाह ताला की एक सिफत, एक नाम है अल-बसीर, अल्लाह ताला देखने वाला है। अल्लाह क्या देखता है? सब कुछ देखता है। कोई नजर अल्लाह ताला की नजर से, कोई बात अल्लाह ताला की नजर से मख्फी नहीं, पोशीदा नहीं, छुपी नहीं है। अंधेरी रात में बिल्कुल सिया तारीख कमरे में हाथ को हाथ सुझाई ना देता हो, खुद हमें हमारा हाथ नजर ना आता हो, लेकिन अल्लाह सब देखता है। ये मसाफतें, ये उजाला, ये रोशनी, ये अंधेरा, ये सब कोई माना नहीं रखते अल्लाह ताला के। अल्लाह हर चीज देखता है। अब अगर कोई ये बात मानने लगे कि ये हमारे जो पीर हैं, जो बाबा हैं, वो भी कहीं दूर बैठकर सब कुछ मेरे हालात देख रहे हैं, तो ये देखना अल्लाह तबारक व तआला की सिफत गैरुल्लाह में मानने वाली बात है। किसी को अल्लाह ने यह ताकत नहीं दी। आपको याद होना चाहिए, मैंने सुनाया था आपको, हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह ने यह करामत दी कि एक मरतबा जंग के मैदान का मंजर मिंबर पे से हजरत उमर ने देखा। लेकिन क्या इसका मतलब हजरत उमर के अंदर यह सिफत थी कि वह दूर की चीजें भी देख लेते थे? नहीं, ऐसा नहीं। अगर ऐसा होता, मदीने की गलियों में रात में भटकते हुए नहीं फिरते, अपने बिस्तर पे लेटे लेटे सारे मदीने की कैफियत हजरत उमर देख लेते। तो याद रखिए, अक्सर क्या होता है, करामत के नाम पर लोग क्या करते हैं, नहीं नहीं, ये औलिया की करामत के नाम पर ये जो मसाफतों के बाद देख लेने वाली सिफत है, ये सिफत बंदों को देने की कोशिश करते हैं। ये अल्लाह ताला के साथ शिर्क करने वाली बात, ये अल्लाह की सिफत गैरुल्लाह में देखने वाली बात। अच्छा, अल्लाह ताला ने एक बात और कही, यालमु खाइनतल अयुनी वमा तुखफिस सुदूर, दिलों की बात को दे जान लेता है। अल्लाह ताला हर बात जानता है और हर बात देखता है। अल्लाह ताला, जानना एक सिफत है, देखना एक सिफत है। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि पीर की नजर, यानी पीर की नजर इतनी तेज होती है, वो मुरीद के सीने पर नजर डालते हैं, उसके दिल का हाल देख लेते हैं, दिल का हाल जान लेते हैं। नहीं, ये नहीं हो सकता। वो तो अल्लाह ताला है, यालमु खाइनतल अयुनी वमा तुखफिस सुदूर, उसे जान लेना या उसे देख लेना, हालांकि ये जानने वाली बात है, लेकिन लोग कहते हैं पीर की नजर इतनी तेज है कि वो दिल का हाल भी देख लेते हैं, वो दिल का हाल भी जान लेते हैं। चाहे वो जानना कहें या आप देखना कहें, ये देखना, ये जानना, ये अल्लाह की सिफत है। किसी पीर को, किसी बाबा को, किसी वली को आप ये मानते हैं कि वो नजर डालते हैं दिल के अंदर की, हमारे दिल की दुनिया उनको नजर आ जाती है, याद रखें कि ये अल्लाह की सिफत है, ये गैरुल्लाह को देने वाली बात। इस्लामी शरीयत की नजर में ये जो बात है, याद रखें, मैं बार बार दोहरा रहा हूं, करामतें भी अगर आप जिक्र करें, करामतें भी बंदे के अपने इख्तियार में नहीं होती। आगे दुरूस में आएगी बात, आप समझेंगे इंशाल्लाह, लेकिन समझें इस बात को, करामत भी अल्लाह ताला की तरफ से होती है, वो खुद अपने तरफ से देख नहीं सकते और हमेशा देखने वाले नहीं हो सकते। तो ये जो है, दो मिसालें मैंने दी अल्लाह के नामों में से, कि लोग अल्लाह के नामों की और अल्लाह की सिफात की जो बात है, वो बात गैरुल्लाह में किस तरह से मानते हैं। ऐसे ही हमारे समाज में एक लफ्ज बहुत आम है, आप देखते होंगे, दाता, दाता कहते हैं। दाता का माना क्या है? दाता का माना देने वाला, दाता का माना देने वाला, खूब लुटाने वाला, खूब नवाजने वाला, खूब देने वाला, इसको दाता कहते हैं। अब जिसको आप दाता कह रहे हैं, अगर बात ऐसी है कि वो वाकियतन मालदार आदमी थे, जिंदगी में खूब लोगों को पैसा देते थे, गरीबों को, मिस्कीनों को, बेवाओं को, यतीमों को, जरूरतमंदों को, कराबतदारों को, जरूरतमंदों को देते थे, आप उनका तज़किरा करते हुए कहते हैं, जैसे हातिम ताई का जिक्र आज भी करते हैं कि भाई हातिम ताई बड़ा सखी आदमी था, कोई हरज की बात नहीं आप दाता बोले, लेकिन दाता बोलने वाले ये मुराद नहीं लेते कि जिंदगी में अल्लाह ने माल बहुत दिया था वो लोगों को देते थे,
ये बोलने वाले, दाता बोलने वाले क्या कहते हैं, वो अब जो इंतकाल कर गए वली या बुजुर्ग या नेक, वो हमें दुनिया में देते हैं, क्या देते हैं, सब कुछ देते हैं। ये सिफत सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला, इस माने में दाता सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह के अलावा कोई और दाता नहीं है, कोई और देने वाला नहीं है। अगर कोई किसी जिंदा या वफात शुदा शख्सियत को इस माने में दाता मानता है कि वही नवाजते हैं, वही देते हैं, औलाद की बात हो, सुकून इत्मीनान की बात हो, तिजारत में तरक्की की बात हो, बीमारी की शिफा की बात हो, दाता अगर कोई किसी को कहता है, यह लफ्ज दाता खुद अपने आप में बहुत बड़ा शिर्क है। यह अल्लाह की सिफत है, देने वाला अल्लाह ताला है, अल्लाह के अलावा कोई और नहीं देता है। यह सिफत अगर किसी और के अंदर माने तो फिर यह शिर्क हो जाता है। अच्छा, एक और लकब मैं आपके सामने जिक्र करता हूं, मुश्किल कुशा। आपने सुना होगा हजरत अली के बारे में लोग कहते हैं या अली मुश्किल कुशा। मुश्किल कुशा फारसी तक तरकीब है, और फारसी तरकीब में मुश्किल कुशा का मतलब होता है मुश्किलात को दूर करने वाले, मुश्किलात को, परेशानियों को दूर करने वाले। अगर कोई यह कहना चाह रहा है कि आदमी हजरत अली के पास आता था, जिंदगी में हजरत अली से मसाइल पूछता था, कोई मुश्किल मसला आता तो आप उसकी हल कर देते, तो बात अलग है। लेकिन मुश्किल कुशा कहने वाले इस माने में नहीं कहते हैं। मुश्किल कुशा कहने वाले ये कहते हैं, जब हम या अली पुकारते हैं, या अली का नारा लगाते हैं, वो हमारी सारी मुश्किलात दूर कर देते हैं, वो हमारी सारी परेशानियों को दूर कर देते हैं, हमारी सारी मुश्किलात का खातिमा कर देते हैं। इस माने में मुश्किल कुशा अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई नहीं। अल्लाह ने फरमाया, अम्मन युजीबुल मुत्तर इदा दआहु व यकशिफुस सु, है कोई जो किसी परेशान हाल की पुकार का जवाब दे, वह यकशिफुस सु, और मुश्किलात को दूर करे, तकलीफ को, परेशानी को दूर करे, कोई है अल्लाह ताला के अलावा नहीं। मुश्किल कुशा कौन है, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला। अब कोई हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को मुश्किल कुशा बोले, या किसी पीर को, किसी वली को, किसी बुजुर्ग को मुश्किल कुशा इस माने में बोले कि मेरी जिंदगी की जो परेशानियां हैं, वो परेशानियां ये पीर, ये बाबा, मैं इनका नाम लेता हूं, मैं इनके दर पे हाजिरी देता हूं, इनके नाम पे नजराना चढ़ाता हूं, इनके नाम पे चढ़ावा चढ़ाता हूं, तो मेरी मुश्किलात दूर हो जाती, ये शिर्क है। मुश्किल कुशा कौन है, ये अल्लाह तबारक व तआला, ये कोई नहीं, अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई नहीं है। कुरान में अल्लाह ताला ने ये बात मुकर्रर बताई, अल्लाह ने ये बात मुकर्रर बताई कि जब अल्लाह ताला अगर मुश्किल में डालना चाहे तो कोई मुश्किल से निकालने वाला नहीं, और अल्लाह ताला मुश्किल से निकालना चाहे तो कोई मुश्किल में डालने वाला नहीं है। अब कोई हजरत अली को मुश्किल कुशा मानता है बुजुर्गों को, तो ये अल्लाह की सिफत गैरुल्लाह में मानने वाली बात हो जाती। चलिए एक और लकब आपके सामने जिक्र करता हूं, हमारे समाज में बहुत मशहूर नाम है गौस। गौस के माने क्या होते हैं, मदद के होते हैं। गौस जो है मदद, ये मस्दर है, इसका माना मदद है। लेकिन कोई आदमी मदद करने वाला हो, इतनी ज्यादा मदद करने वाला हो, तो उसे मदद करने वाले के बजाय उसी को मदद कह देते हैं। यानी ये कि सरापा मदद है, ये यानी सरतापा लोगों के काम आने वाला है गौस। गौस का माना मदद का है। कोई अगर ये कहना चाहता है, सब जानते हैं गौस आजम शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह को कहते हैं लोग। अगर कोई ये कहना चाहता है कि हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी जिंदगी में लोगों की मदद करते थे, काम आते थे, लोगों की हाथ बटाते थे, परेशानी में साथ खड़े होते थे, बिल्कुल हो सकती है बात, अगर वाकई उनकी सीरत से कोई आदमी वो वाकियात सुनाकर ये बता। लेकिन कोई ये कहना चाहता है कि आज उनकी दुनिया से चले जाने के बाद हमारी सारी मुश्किलात में मदद वही करते हैं, तो फिर ये शिर्क है, ये शिर्क है। और आपको मैं बताऊं, शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह को ये कहने वाले इसी माने में गौस कहते हैं। और आपको याद होगा अभी पिछले दिनों मैंने आपके सामने बताया औलिया के दर्जे, सूफिया सिलसिले वाले मानते हैं कि औलिया के दर्जे होते हैं, और उसमें सबसे ऊंचे दर्जे के वली कौन होते हैं, वो कुतुब और गौस कहलाते हैं।
अगर कोई उस माने में गौस और कुतुब मानता है कि अल्लाह के बाद इस कायनात का पूरा निजाम अपने हाथ में रखने वाले, चलाने वाले, सबकी मदद करने वाले वो शेख अब्दुल कादर जीलानी हैं, तो फिर ये बहुत बड़ा शिर्क है अल्लाह के बंदो। गौस अल्लाह अल्लाह के अलावा कोई नहीं, अल्लाह के अलावा कोई और मदद करने वाला नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के बाद दुनिया के अंदर कोई मदद करने वाला इंसान इंसान के काम आता है, लेकिन वो मसाइल जो इंसान के इख्तियार में हैं, मैं कहीं रास्ते पे खड़ा हूं, मुझे आप मेरे घर तक पहुंचा देते, आप मेरी मदद कर रहे हैं, मैं परेशान हाल हूं, किसी मसले को डील करने हल करने का तरीका नहीं आ रहा है, आप मेरा साथ देते हैं, आप मेरे मददगार हैं, बात इसकी नहीं हो रही है, इसकी नहीं हो रही, इसे ना कोई शिर्क कहता है ना कोई कुछ, कल के दर्स में और वाजे होगी बात, लेकिन बात हो रही है कि वो मामलात जो जिंदगी के मसाइल हैं, कहीं भी आदमी परेशानी में है, कोई रास्ता सुझाई नहीं देता, अब मदद के लिए पुकारता है या गौस। ये जो पुकार है या गौस वाली, ये सिर्फ अल्लाह के लिए होनी चाहिए, अल्लाह के अलावा कोई गौस नहीं, यानी मदद करने वाला नहीं, अल्लाह ही को पुकारना चाहिए, अल्लाह ताला के अलावा किसी और को गौस कहकर पुकारना इस माने में गौस करके कि वो जो है मदद करने वाले, ये शिर्क है। एक और लकब बताता हूं, ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमीरी, मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, अजमेर में जिनकी कब्र है, जिनका मजार लोगों ने बनाया हुआ है, उनके बारे में कहा जाता है ख्वाजा गरीब नवाज। ख्वाजा गरीब नवाज, गरीब नवाज का माना क्या होता है? गरीबों को नवाजने वाले, यानी गरीबों को देने वाले, उनको जो है अता करने वाले, उनकी मदद करने वाले। इसी वजह से हमारे समाज में नवाज नाम बहुत कॉमन है, बहुत ज्यादा, वो ख्वाजा गरीब नवाज ही से नवाज का नाम लोग लेते हैं। अब गरीब नवाज शेख मोइनुद्दीन अजमीरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में अगर कोई ये लेना चाह रहा है, कहना ये चाह रहा है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन गरीबों की मदद करते थे, जिंदगी में लोगों के काम आते थे, बेवाओं के, मिस्कीनों के, यतीमों के, गरीब बेचारे जो जिनका कोई सहारा नहीं होता दुनिया में, उनकी मदद किया करते थे, तो ठीक है, गरीब नवाज है वो, गरीबों की मदद करने वाले के माने में। लेकिन सब जानते हैं कि जो लोग उनको गरीब नवाज कहते हैं, इस माने में कोई उनको गरीब नवाज नहीं कहता, वो कहना ये चाहते हैं कि हम सब बाबा के दरबार के गरीब हैं, फकीर हैं, और बाबा हम सबको नवाजते हैं। इस माने में गरीब नवाज कहना ये शिर्क है अल्लाह तबारक व तआला के साथ। गरीब नवाज अगर ये माने में कोई कह रहा है कि वो जो है हम सब उनके मोहताज हैं, गरीब हैं, उनके दर के भिखारी हैं और वो हमें नवाजते, नहीं, ये अल्लाह की सिफत है। या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, लोगो तुम सब अल्लाह ताला के मोहताज हो और अल्लाह तबारक व ताला गनी है, बेनियाज है, काबिल तारीफ है। तो गरीब नवाज का लकब भी उन कलिमात में से है कि अगर कोई वो माना मुराद लेता है जिस माने में ये कहना, ये शिर्क है। एक और लकब है बंदा नवाज, बंदा नवाज भी गरीब नवाज जैसा ही माना है। बंदा नवाज यानी बंदे को नवाजने वाले, बंदा नवाज बंदे को नवाजने वाले। मैं एक बात यहां दो बड़ी अहम बातें आपके सामने रखना चाहता हूं, बतौर नमूना मैंने सिर्फ चंद कलिमात मुंतखब किए जो ज्यादा कॉमन है, ज्यादा चलते हैं, लोगों की जबान पर आम हैं। आप ये बात याद रखें, कोई भी लकब, कोई भी नाम, कोई भी सिफत किसी की बयान की जा रही, आप उसको समझें पहले। आप अगर ये देखते हैं कि वो इंसानी ताकत और हुदूद और इख्तियार की बात हो रही, तो ठीक है, आप एक दूसरे की मदद करते हैं, मैं आपके काम आता हूं, आप मेरे काम आते हैं, हम दोनों तीसरे के काम आते हैं, तीसरा हम दोनों के काम आता है, ये दुनिया इंसान इंसान के साथ मिलकर चलता है। लेकिन अगर कोई ये कहता है कि वो मामला जो अल्लाह ताला के इख्तियार के हैं, वो मामलात इन लोगों के, इन बुजुर्गों के, इन औलिया की, नेक हस्तियों के हाथ में आ गए, ये अल्लाह ताला के साथ शिर्क है। मैं यहां वाजे करूं आपको, जो लोग ये सिफात इन सारे बुजुर्गों को देते हैं, ये अलकाब इन सारे बुजुर्गों को देते हैं, वो क्या कहते हैं मालूम है? कहते हैं नहीं, वो अल्लाह तबारक व ताला के बराबर के नहीं है, अल्लाह उनको देता है तो वो देते हैं। याद रखिए, ये अकीदा शिर्क है, चाहे आप ये माने कि अल्लाह ताला देता है और वो देते हैं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह उनको यह सब देता है, इसकी कोई दलील नहीं, अल्लाह ने यह नहीं कहा। मिसाल के तौर पर बीमारी की शिफा है, कोई ये कहे अल्लाह ताला ही शिफा देता है, लेकिन मैं बुजुर्ग और वली से मांगता हूं इसलिए कि बुजुर्ग अल्लाह के देने पे शिफा देते हैं, ये शिर्क है। क्यों?
अल्लाह ने कहीं ये नहीं बताया कि ये भी शिफा देते हैं, मेरे देने पर ही देते हैं, लेकिन शिफा इनसे भी मांगो, अल्लाह ने कहीं नहीं सिखाया हम और आपको। इसकी वजाहत इंशाल्लाह अगले दुरूस में भी आएगी, पहले भी गुजर चुकी है। मैं ये बताना चाह रहा हूं कि अक्सर आपके सामने ये, अब ये बातें मैंने कही ना, आपके सामने ये बात रखेंगे, कहेंगे कि देखो हम में से कोई इन औलिया को अल्लाह की सिफत जैसा नहीं मानते, हम तो ये मानते हैं कि अल्लाह के देने पर देते हैं, अल्लाह के देने पे वो गौस हैं, वो मदद करते हैं, अल्लाह के देने पे वो गरीबों को नवाजते हैं, वो बंदों को नवाजते हैं, अल्लाह ताला वो ताकत देता है तो सुनते हैं, अल्लाह वो ताकत देता है तो देखते हैं। नहीं, मक्का के मुशरिक यही मानते थे, मक्का के मुशरिक यही मानते थे कि अल्लाह ताला के देने पर वो देते हैं, और इसी को अल्लाह ने शिर्क कहा है कुरान के अंदर। मैंने आपके सामने पढ़ी ना तलबिया, कितनी मरतबा बताया, वो कहते क्या थे, ला शरीक लक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ अल्लाह हाजिर हूं, लब्बैक ला शरीक लक, मैं हाजिर हूं, तेरा कोई शरीक नहीं, इल्ला शरीकन हुवा लक, हां एक है, वो कौन है, तमलिकुहु वमा मलक, तू उसका भी मालिक है और जो उसके इख्तियार में है उसका भी तू मालिक है। वो ये नहीं मानते थे कि अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के बराबर, अल्लाह के मुकाबले में शरीक, वो यही मानते थे कि तू देता है तो वो मालिक है और हम उनसे लेते हैं, यही माना तो वो मक्का के मुशरिक कहते थे। इसलिए पहली बात ये समझे, ये सारे अलकाब मैंने कहा ये मुंतखब चंद मैंने आपके सामने रखे, इस माने का या इस जैसा कोई भी लकब जो अल्लाह की किसी सिफत पर मुश्तमिल हो, अल्लाह की किसी सिफत को ही माना जो अल्लाह के लिए कुरान और सुन्नत में है, वो माना गैरुल्लाह को देने वाला हो, तो फिर ये अल्लाह का हक गैरुल्लाह को देने वाली बात है और ये शिर्क करार पाता है। और दूसरी बात जो इस मौके पे मैं आपके सामने कहना चाहूंगा वो ये कि ये बात आप याद रखें कि लोगों के यहां जब तक इन बातों को आगे पीछे के दुरूस से जोड़कर नहीं सुनेंगे ना, कई बार ऐसा होता है एक बात ये सुन ली तो समझ में नहीं आएगी, इससे पहले जो कंटिन्यू बात चल रही है अगर आप उसको सुनते हुए आएंगे समझ में आएगा कि कैसे ये अल्लाह का हक गैरुल्लाह को देना करार पाता है, कैसे ये शिर्क बनता है, कैसे ये शिर्क के दायरे में शामिल होता है, इसे शिर्क क्यों कहा जाता है। ये पिछले दुरूस से जो कंटिन्यूएशन चल रहा है अगर वो आप सुनेंगे तो समझ में आएगा, और इसी तरह आइंदा जो दुरूस आएंगे खास तौर पे कल का जो दर्स होगा ना उसमें बड़ी तफसील आपके सामने मैं रखूंगा, इस तफसील को आप समझेंगे तो बड़े वाज़े अल्फाज में आपके सामने बात आएगी कि ये शिर्क है तो शिर्क क्यों है। हालांकि आज भी आपने अगर गौर से सुना है तो बात आपके सामने वाजे है कि बात बहुत सीधी सी है, जो हक अल्लाह का है वो गैरुल्लाह को ना दिया जाए, जो हक अल्लाह का है वो गैरुल्लाह को ना दिया जाए, जो माना अल्लाह के लिए साबित है वो गैरुल्लाह को ना दिया जाए, और जो माना जो सिफत अल्लाह की है वो गैरुल्लाह को ना दी जाए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे आप सभी हजरात और ख्वातीन को जो कुछ हम कहते और सुनते हैं इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।